नमस्कार दोस्तों, मैं पंकज कुमार। मैं अपने चैनल पीके मेडिसिन में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम जिस मेडिसिन के बारे में बात करेंगे उसका ब्रांड नेम है एजिटस एक्सल 100 mg और यह एक सिरप में है। और जिसका साल्ट नेम जो है यह है अजिथ्रोमाइसिन ओरल सस्पेंशन। और यह एक एंटीबायोटिक दवा है, बहुत ही अच्छी एंटीबायोटिक दवा है जो कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन को दूर करने में काम आता है। यह आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में आसानी से उपलब्ध हो जाएगा और आसानी से मिल जाएगा। तो चलिए इसकी बात करते हैं, इसकी एमआरपी की। तो यह एमआरपी जो है ये देख लीजिए स्क्रीन पे, 83 रुपया 5 पैसा का है। कोई ज़्यादा महंगी भी दवा नहीं है। और इसको बनाने वाली जो कंपनी है यह जुवेंटस हेल्थ केयर लिमिटेड, जो कि बहुत ही ब्रांड कंपनी है, अच्छी दवा बनाती है। अब हम इसके उपयोग के बारे में जानेंगे कि यह कैसे उपयोग में लिया जाए, किन किन रोगों में लिया जाता है या इसकी कितनी मात्रा में लिया जाए, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो यह दवा जो है सिरप में है तो बच्चों के लिए ही यूज होगा। तो बच्चों को जब सर्दी हो, नज़ला हो, खांसी हो, बुखार हो, इन सब रोगों में इस एंटीबायोटिक का उपयोग किया जाता है। और रहा बात इसका डोज का, तो डोज बच्चों की उम्र और वज़न के हिसाब से दिया जाना चाहिए। और यह दवा जो है यह डॉक्टर के सलाह से ही लें। अब बात करेंगे इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट के। तो इस दवा का साइड इफ़ेक्ट 9 के बराबर है, परंतु कभी कभी डोज ज़्यादा हो जाने के कारण बच्चों का पेट खराब हो सकता है या उल्टी भी हो सकती है, नौजिया की समस्या आ सकती है। इस कंडीशन में, वैसे कंडीशन में हम जो है यह सलाह देंगे कि आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करें। यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब तथा अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करें ताकि यह जानकारी सभी तक पहुंच सके। और अंत तक इस वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे नए वीडियो में किसी नए मेडिसिन के साथ।